तो गाइस आज मैं अपनी महिंद्रा थार को लेके अपने जी वैगन वाले फ्रेंड के साथ ऑफ रोडिंग पे जा ही रहा था कि तभी मुझे सामने एक बुढ़ा आदमी हाथ हिलाते हुए दिखाई देता है। फिर मैं गाड़ी से उधर उसके पास जाता हूँ तो वो मुझे बोलता है, अरे बेटा मेरी हेल्प कर दो। एंड इतना का अगर वो कहीं पे जाने लगता है और फिर हम देखते हैं कि इसका ट्रैक्टर कीचड़ में फंसा हुआ है। मेरे ट्रैक्टर को कीचड़ से निकाल दो। ये सब देख के मैं अपनी महिंद्रा थार को लाता हूँ एंड ट्रैक्टर को खींचने लगता हूँ। बट उससे पहले जिसकी भी ड्रीम कार थार है वो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब करना। गाइस ट्रैक्टर काफी ज्यादा बुरी तरीके से फंसा हुआ था एंड काफी कोशिश करने के बाद भी थार इसको नहीं निकाल पाई। मैं बहुत ज्यादा दुखी हो गया था। तू चिंता मत कर, तेरा दोस्त भी जिंदा है। एंड इतना का फ्रैंकलिन अपने जी वैगन को लाता है एंड ट्रैक्टर को खींचना शुरू कर देता है। एंड यार उसकी जी वैगन इतनी ज्यादा पावरफुल थी कि 4x4 ऑन करते ही उसने ट्रैक्टर को काफी आसानी से खींच लिया। गाइस जी वैगन की पावर के लिए ये वाला इमोजी जरूर से कमेंट करना।